झारखंड के सरायकेला से एक बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां ट्रेन से कटकर 5 लोगों की मौत हो गई। ये दिल को आहत करने वाली खबर सरायकेला जिले के गम्हरिया से आ रही है, जहां उत्कल एक्सप्रेस से कटकर 5 यात्रियों की मौत हो गई। घटना गुरुवार को रेलवे पोल 260 पर घटी। गम्हरिया और आदित्यपुर रेलवे स्टेशन के बड़ी संख्या में लोग ट्रेन पकड़ने जा रहे थे, तभी लोग उत्कल एक्सप्रेस के चपेट में आ गया, जिससे 5 लोगों की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। बताया जाता है कि सभी मृतक बुढ़ाबू और खरसावा रेलवे स्टेशन के थे, जो काम करने आदित्यपुर और गम्हरिया जाते थे। गुरुवार शाम वापस ट्रेन पकड़ने आने के दौरान ये घटना घटी। फिलहाल शवों की शिनाख्त नहीं हो पाई है। इस घटना के संबंध में चक्रधरपुर रेल मंडल के डीसीएम देवराज बैनर्जी ने बताया कि इस घटना की जानकारी मुझे